हेलो, वेलकम है आप सबको हमारी चैनल में। ये देखिए, आज एक्चुअली टेक्सास में स्नो की फोरकास्ट थी। स्नो गिरने वाला ऐसा बोला है आज एंड कल। ऑलरेडी डालस में मेरे ख्याल से गिर रहा है अभी स्नो। डालस जहाँ पे हम लोग रहते थे वहाँ पे बहुत सारा स्नो गिरा है, ऐसे मैंने देखा है रोड वोड पे। और यहाँ पे अभी कुछ सीन नहीं है स्नो का, पर यहाँ पे दिखा रहा है आज शाम से 6 बजे से दिखा रहा है और कल सुबह पूरा गिरेगा। तो मे बी अगर स्नो गिरा तो ये पूरा वाइट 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 दिखेगा। मुझे जो लास्ट ईयर वाले दिन याद आ गए। तब तो मैं ये व्लॉगिंग नहीं करती थी, पर अगर मैंने किया होता तो आप लोग को पता चलता कि कितना गंदा हालत हुआ था हम लोग का। नहीं खाना था, नहीं पीना था, पीने का कुछ नहीं था, नहीं इलेक्ट्रिसिटी। ऐसे हम लोग चारों ओर स्नो था और घर के अंदर थे। बहुत ही वो खतरनाक था। और साथ में हमारा ये आरू था जो कहीं एक जगह बैठ नहीं रहा था। पर खैर इस साल देखते इस साल कैसा होता है यार। इस साल हम लोग नई जगह पे भी है, लेट्स सी। और आप लोग भी ये देखने के लिए। और हमारा आरू सुबह सुबह अपनी पढ़ाई में लगा है। हे गंदे, हाय, हाउ डू यू से हाय, हाउ डू यू राइट, लया को जा, हाउ डू यू राइट बी, excellent, how do you write A? H, A ऐसे थोड़ा टेढ़ा करके A बनता है यारो। Now C, awesome. Now D, Now it's A. B नहीं, देखो मैं D की दूँ, D for dog. Okay, now E. But it's A, B. Okay, now D for dog. ये लिख दिया D उल्टा। Now E. Now E. Now C. E बनाओ, E बिटू। E for elephant. टुम। A. ए ई की दूँ मैं, E for elephant. ई लिखो। अभी ए का जमाना चल रहा है। H. Okay. How do you write O? Nice. How do you write P? P. अरे वाह, P भी आने लगा। Now Q. Now Q. Awesome. Now R. R कभी किया नहीं है हमने, है ना? Now S. S. ऐ लिखो, दसी S. Now B3. वापस P आ गया। आरू फटाफट से जो ये लेटर्स है वो सीख रहा है। मैंने एक्चुअली हम लोग ने उसे कुछ सिखाया नहीं है, वो जस्ट अपने ऑब्जर्वेशन पावर से ये सब सीखा है। नहीं कभी हम लोग ने हाथ पकड़ के लिखा है, नहीं उसको कभी हमने बोला है कि ऐसे लिखते हैं। वो जस्ट हमें ऑब्जर्व करता है कि हम लोग कैसे लिखते हैं और वैसे ही वो फॉलो करता है। Now that's A, B. Now S. What is this? S. S. Now I'm going to make this. Now T for toy. P, अभी P लिखना है। P का सीजन चल रहा है अभी। Oh. 6. How do you write X? Haru, how do you write X? इधर से X लिखो, X. Zoom. वापस P. आज भाई P का सीजन चलने वाला ऐसा लग रहा है। अभी मैं आरू के लिए ब्रेकफास्ट बना रही हूँ, पराठा बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने आरू को सेट कर दिया है। वहाँ पे मैं काम करूँगी और आरू अपना यहाँ पे काम करेगा, है ना आरू? हम लोग देखो HEB आए हैं थोड़ा सामान लेने, है ना आरू? और आरू किसको ताड़ रहा है। और नहीं भी सुबह सुबह फ्री थे तो वो भी साथ में चल लिए। आज हवा वैसे बहुत है इसलिए मैंने ये सब बंद करके रखा है ऐसा करके। कल स्नो गिरने वाला है तो वही ठंडी तो है आज। और थोड़ा सामान भी ले लेते हैं इन केस बहुत स्नो गिरा, अब ना जा पाए कहीं पे, तो इट्स गुड टू हैव सम बैकअप। आई एम श्योर कि डालस जैसी तो कंडीशन नहीं होगी। डालस में तो शायद आज भी स्नो गिरने वाला है। और मैंने देखा सोशल मीडिया में लास्ट ईयर जब गिरा था ना तो लोग प्रिपेयर नहीं थे कि ऐसी सिचुएशन भी आ सकती है।
पर इस साल जब ब्रॉडकास्ट में है ना तो लोग प्रिपेयर हो रहे हैं, ब्रेड ले रहे हैं, मतलब जो भी 3-4 दिन सामान चलने वाला हो, बिना इलेक्ट्रिसिटी का कैसे सर्वाइव कर सके वो सब लोग प्रिपेयर कर रहे हैं आज, क्योंकि कल वहाँ पे गिरने वाला है, यहाँ पे भी गिरने वाला है। लेट्स सी कैसा रहता है सिनारियो आज कल का। बताइए क्या मूली है? मूली मूली खाएंगे। रेडिश, ये मूली है, इसको भी बैग में ही डालना पड़ेगा ना। इतना ठंडा है ना ये सब में, फ्रिज की आइटम है, मेरे हाथ सूख हो गए समझे फील हो रहा है। चलो हो गया आज का शॉपिंग, कर चलते हैं। सी यू देयर। अभी हम बना रहे हैं कुछ मीठा, यानी कि अभी सर्दियाँ आ गई है, आरू को कुछ ना कुछ मतलब स्नैक्स चाहिए होता है उसको, तो मांगता रहता है, तो मैंने सोचा उसके लिए थोड़े विंटर वाले लड्डू बनाती हूँ। तो यहाँ पे उसके लिए मैंने देखो ये मैं घी में ये ड्राई फ्रूट रोस्ट कर रही हूँ, और यहाँ पे मैंने ये अलसी को रोस्ट कर लिया है, अलसी का लड्डू बनाएंगे ये। और ये हम बनाएंगे शुगर में नहीं, घी गुड़ में। तो ये गुड़ को भी मैं यहाँ पे थोड़ा चाशनी ले रही हूँ, गुड़ का मेल्ट होने पे वो चाशनी हो जाएगा उसका। ये जो रेसिपी है ना ये वाला लड्डू की, अलसी ड्राई फ्रूट, फिर उसमें थोड़ा मैं बेसन भी रोस्ट करूँगी और गुड़ के साथ। तो ये वाला मैंने रेसिपी देखा हुआ है, कभी मैंने ट्राई नहीं किया था, कभी टेस्ट नहीं किया था, पर ये सब सुपर इंग्रेडिएंट्स को देख के मुझे भी ट्राई करने की इच्छा हुई। तो लेट्स सी अगर ये बहुत ही यम्मी बनता है और यम्मी भी बना तो भी मैं डेफिनेटली आप लोग के साथ इसकी रेसिपी शेयर करूँगी, क्योंकि अगर आपके बच्चे ये खाते हैं तो वाओ, सब एक साथ ही चला जाए। अभी मेरे ये नट्स ऑलमोस्ट रोस्ट हो गए हैं, तो इसको मैं निकाल लेती हूँ। और यहाँ पे अभी मैं अब टर्न आ गया बेसन का। अभी जो घी में मैं नट्स रोस्ट कर रही थी ना, वही घी में ये बेसन को रोस्ट कर रही हूँ। और साथ में हमारा जो ये गुड़ था वो भी मेल्ट हो गया है। अभी हमें उसको रिड्यूस करना है ताकि उसकी चाशनी आ जाए, सिर्फ हाफ या 1 तार की चाशनी लेनी है। यहाँ पे हमारे गुड़ की चाशनी आ गई, मैंने चेक किया हाफ तार की चाशनी आई है, तो मुझे लगता है मैं थोड़ा और लेने दूंगी जब तक ये मेरा बेसन भी ऑलमोस्ट रोस्ट होने को आया है। और हमारे साथ ही आरू हमें ज्वाइन कर रहा है, जब मम्मा को काम नहीं करने दे रहे, मेरा बेसन जल जाएगा बेटा। कुछ लेने आए हो नहीं मिश? मेरा पार्सल लेने हैं। ये क्या सिस्टम है? ऐसा क्या तुम्हें कोड दिया गया था? वी खुल गया। ये माउंट डेज का है तुम्हारा, और एक कोड होगा। आरू का टूथब्रश आ रहा है, आया दूसरा। अरे ब्रश है, उतारो, दैट्स ए ब्रश। तू भाई झाँट ले। और हम लोग अभी यहाँ पे जाने वाले पूल में। मुझको ऐसा लगता है यहाँ पे जकूजी है, लेट्स सी। राम राम। ओ बापा, ये तो वजनदार है, बहुत ही वजन है इसमें, इसको यहीं छोड़ते हैं। बहुत कागज आ गए नैमिष। ये देखो हमारी ये जो स्वीट थी रेडी हो गई है, मैंने टेस्ट किया, मेरे ख्याल से बहुत ही यम्मी है। ये थोड़ी गुवी है, आई दैट इज बिकॉज ऑफ गुड़। नैमिष को ट्राई कराते हैं, मुझे बहुत बढ़िया लगी है। नैमिष ये ट्राई करो तो। क्या ये अच्छी लगी? सही में अच्छे बोलो ना, अच्छी बनी है ना। उसमें सब हेल्दी चीज़ें है, वो फ्लेक्स सीड है, बेसन है, ड्राई फ्रूट है एंड गुड़ है, दैट्स इट। थोड़ा मैंने कोकोनट डाला था, मस्त है, मुझे तो बहुत बढ़िया लगी। अभी हम नैन्सी भाभी को टेस्ट करेंगे, जब भी मिलेंगे। भाभी रेडी रहना,
अगर अच्छी लगती है तो ये बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया है। My yummy. What? My yummy. More yummy. You already ate 4 pieces, Aru. Ow, ow. Good, Bablu. More yummy. देखो, आपके बच्चे भी अगर खाने में पीकी है तो ऐसा कुछ बनाइए माता ये। चलो, मेरा ये जो मेहनत था आई थिंक वो सफल रहा। आरू बहुत ही खुशी से खा रहा है टचूड़। आज विवेक काका का बर्थडे है। लुक, विवेक काका विवेक काका बर्थडे। तसी कम अन पकड़ खोड़ा भेज जल्दी। विवेक काका बर्थडे। विवेक काका हैप्पी बर्थडे काका। हैप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे। ये वेयर आर यू? के बाजू ले आओ मॉल में फरवा આવ્યો हो। अलवा श्वेता छुट्टी राखी આજે? छुट्टी रजा रखी। श्वेता रजा राखी छे। ये भी दिख गई। रजा यू गाइस आर ऑन व्लॉग। बहु रजा ऊपर रजा है। और याद तो रखनी पड़े। बोलो, ये विवेक के वहां पे फायर अलार्म बजाए, सब भाग रहे पर कोई नहीं भाग रहा है, ऐसा बोल रहा है ये। अरे के तो हैप्पी बर्थडे टू यू इतना ही नजरे જોઈ લે તને પહેલા। टू यू हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे हैप्पी बर्थडे विवेक काका। ये गुंडू बाबलू। कौन से? बारिश रुक गई है फिलहाल। और आज 5 बजे नहीं मिश, आज 5 बजे से सुबह 5 बजे से नहीं मिश स्नो गिरने वाला है। वो गिरना वाला है। यप, फोरकास्ट में तो दिखा रहा है। बढ़िया। और ये हम खा रहे पकोड़े। आरू भी अपना पकोड़ा खा रहा है। सी पालक वाले पकोड़े। ठंडा था। लेंस गंदा हो गया। यस, बारिश का मौसम है, ठंडा भी बहुत ही ठंडा है। बिलीव मी, बहुत ही ठंडा है। बाहर निकलो तो आपके हाथ भी फ्रीज हो जाएगा सब वाला। तो सोचा क्यों ना भजिए खाए जाए। गुजराती में भजिए बोलते हैं, पकोड़े। हम यहाँ पे बना रही है मिर्च के, प्याज के, फिर कॉलीफ्लावर के और पालक के। इतने वैरायटी के खाए। कॉलीफ्लावर के खा गए क्योंकि हम तीनों के वो फेवरेट है। अगर आपने ट्राई नहीं किया है तो कीजिए, बहुत ही यम्मी लगता है। फिर मिर्च के भी बहुत ही प्यारे बने थे, बहुत ही टेस्टी बने थे। एंड मेथी के तो होते वही कसूरी मेथी डाल के। एंड ये था आज का दिन। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। एंड अच्छा लगा है तो डू लाइक शेयर सब्सक्राइब टू आवर चैनल। कल मिलेंगे नए दिन के साथ, नए ब्लॉग के साथ। बाय, थैंक यू फॉर वॉचिंग।